सिट सिट नीचे बैठ सिट। हेलो गाइस, नहीं क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आप देखें ये खाने के लिए बतावला हो रहा है, ये कह रहा है मुझे खाना दे। ये देखिए अभी मैं खाना करता हूँ। ये देखिए सिट नीचे बैठ। रुनो इधर आ, सिट नीचे बैठ सिट। अभी इसको पता है कि ये खाना बिल्कुल तैयार है मेरे लिए, तो इसके लिए हम लोगों ने खाने में इसके लिए मिक्स किया हुआ है दूध, चावल और अंडा मिक्स किया है, तो इसकी हेल्थ के लिए बहुत ज़बरदस्त है। तो अभी हम देखते हैं ये खाना खाता है कि नहीं खाता। सिट रुना सिट। जो देखे ख्वाब आँखों ने हकीकत वो न बन पाए, जो किस्मत साथ ना दे तो क्या करे। ये दिल जो रो रहा है तो कहीं से सब्र मिल जाए, हुए जो बदगुमा हम तो क्या करें। जी गाइस, ये आप देख रहे हैं ये ब्रूनो बहुत ज़बरदस्त खाना खा रहा है। ये दोपहर का खाना है, इसका लंच है। सुबह का नाश्ता जो है वो नॉर्मल करवाते हैं, तो दोपहर का और शाम का जो है ना वो खाना इसका अच्छा हो जाता है। कभी कभार गोश्त भी मिक्स कर दिया जाता है, चावल हो जाते हैं, डिफरेंट किस्म के ना फूड हो जाता है इसके लिए। ये जर्मन शेफर्ड डॉग है, फीमेल है। जो दिल के पास रहते हैं वो दिल क्यों तोड़ जाते हैं, वफा के बदले क्यों वो बेवफाई छोड़ जाते हैं। कभी जो हम सफर थे अब वही अनजान लगते। जी गाइस, काफ़ी लोग होते हैं जो अपने आप को खाने खाते वक्त ना अपने नज़दीक किसी को नहीं आने देते, लेकिन मैंने इसको इस तरह का कुछ किया हुआ है। कभी इसको खाते वक्त कुछ भी करे लेकिन ये कुछ भी नहीं कहता। ये आप देख रहे हैं ना, इसको कुछ भी करेंगे आप, ये कुछ भी नहीं करेगा। नहीं तो डॉग अपने नज़दीक नहीं बैठने देता जानवर, उसको पता होता है मैं खाना खा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं। किसी से हम नवाई का सिला हमको न मिल पाए, हुए जो बदगुमा हम तो क्या करें। ये मुमकिन तो नहीं जो दिल ने चाहा था वो मिल जाए, कोई उम्मीद टूटे तो क्या करें। किसी का साथ पाना भी कभी आसान नहीं होता, किसी के दूर जाने से ये दिल वीरान नहीं होता। वजह कुछ और भी मिल जाती है दुनिया में जीने की, किसी की आस पे जीना भी तो आसान नहीं होता। नसीबों में ही ना लिखा हो तो वो कैसे मिल जाए, खुदा भी रूठ जाए तो क्या करे। ये दिल जो रो रहा है तो कहीं से सब्र मिल जाए, हुए जो बदगुमा हम तो क्या करें। ये मुमकिन तो नहीं जो दिल चाहे जी गाइस, आप देख रहे हैं इसने बहुत अच्छे तरीके से खाना खा लिया है। इसको ज़्यादा पर खाना भी नहीं देना कि जिसकी वजह से ये ज़्यादा परेशान हो। ये आप देखिए मैंने इसमें खाना खा लिया है, ये देखिए।